Manipur is blessed with one of the best geographical wonders, Loktak Lake. A unique floating lake with its rich flora and fauna inhabits an entire culture and community with its livelihood dependent on fishing. लोकतक लेक आने का बेस्ट टाइम है अक्टूबर से मार्च, बट इफ यू लाइक अ लिटिल बिट ऑफ सन, अप्रैल से जून का मौसम भी यहाँ के लिए बहुत सही। सो व्हाट आर यू वेटिंग फॉर? टेक आउट योर कैमराज एंड कम टू लोकतक लेक। जितनी वाइब्रेंट और ब्यूटीफुल ये लोकतक लेक है, उतने ही वाइब्रेंट और मेस्मराइजिंग हैं मणिपुर के फैब्रिक्स और क्राफ्ट्स। साफी लांफी और वांगखे फी में मणिपुर के क्राफ्ट्समैन की फाइन वर्कमैनशिप क्लियरली दिखाई देती है। मणिपुर में कई जनरेशन से प्रैक्टिस की जा रही इन दोनों वीविंग टेक्निक्स को जीआई टैग भी मिल चुका है, making their production exclusive to this part of the world. साफी लांफी जो है एक ट्रेडिशनल टेक्सटाइल फैब्रिक है। ये सॉल है जो राजा ने जो वॉर को जीत कर आती उसको हमने एज अ गिफ्ट ट्रॉफी देती है। After experiencing this beautiful hand-woven craft, I have realized that Manipur is filled with various kind of art forms, and there is much more to explore. वैसे एक और इनहेरिटेड क्राफ्ट है मणिपुर के पास, ब्लैक पॉटरी, जिसकी ग्लोबल मार्केट में हाई डिमांड है। Just like it takes years to master an art form, it takes generation to master a craft. ऐसे ही मणिपुर एक हब है मास्टर क्राफ्ट्समैन का। See, it's finished. ऑल इन ऑल, मणिपुर क्राफ्ट्समैनशिप और कल्चर का ये अमेजिंग संगम ही इसे बनाता है OMG मणिपुर।